तो ये गाइस आप सभी को हम बताएंगे कि कैसे कैसे इसको उठाना है। तो अगर आप लोगों को अगर डायरेक्ट उठाना है, अगर आपको उठाने नहीं आता है तो कॉन्फी पर टिप कर और मोटिफाइव ट्रैक्टर पर आकर और यहाँ पर स्टंट मोड लिखा होगा उसी पर अगर आप लोग टिप दीजिएगा और हल्का आगे आके एक्सीलेटर पर दीजिएगा तो आपका ट्रैक्टर जो है खड़ा हो जाएगा। उसके बाद ये दोनों पर टिपिएगा, आपका ट्रैक्टर नाचने लगेगा। अगर आपको ये पसंद है तो लाइक सब्सक्राइब प्लीज़ कर दीजिएगा और ऐसे ऐसे वीडियो के लिए हमें ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे चल के हम आपको बहुत चीज़ें दिखाएंगे। तो इसीलिए आइए और एक बार और उठा कर चलाना है तो ऐसे भी हो सकता है। अगर आपको रोटर बेटर लगाना है तो फिर से इस पर टिप कर और मोटिफाइव को टिप कर, और अगर आपको रोटर बेटर लगाना है तो देखिए यहाँ पर लिखा होगा, अभी हम आपको बताते हैं। जा एक और मोहिन चुदू रोटरवा बेटरवा का बेर रही है।